दुनिया की सबसे डरावनी कमांडो फोर्स जिसे इंडियन गोस्ट आर्मी कहा जाता है, जिसका नाम है मार्कोस। ये पानी के नीचे से आते हैं, बिना आवाज के, बिना दिखाई दिए। दुश्मनों को तब पता चलता है जब ये उसके गले के बिल्कुल नीचे होते हैं। इनकी ट्रेनिंग इतनी डेंजरस होती है कि 98% लोग फेल हो जाते हैं। कहा जाता है अगर मार्कोस आ गए तो ऑपरेशन खत्म। ये लोग पानी, जमीन और आसमान तीनों जगह से अटैक कर सकते हैं और इसकी नाइट विजन गॉगल्स में दिखती नीली आंखें दुश्मनों को मौत दिखा देती है। एक मार्कोस कमांडो का काम 3 नॉर्मल कमांडो मिलकर भी नहीं कर पाते। इसके सीक्रेट मिशन कभी भी न्यूज पे नहीं आते, बस दुश्मन चुप हो जाते हैं। ये है मार्कोस द गोस्ट ऑफ इंडियन ओशन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।